20 birds name in Hindi and English. पेंगुइन यानी समुद्री बगुला। नाइटिंगेल यानी बुलबुल। फ्लेमिंगो यानी राजहंस। वुडपेकर यानी कठफोड़वा। हेरोन यानी बगुला। ऑस्ट्रिच यानी शुतुरमुर्ग। वल्चर यानी गिद्ध। ईगल यानी गरुड़ पक्षी या चील। पीजेन यानी कबूतर। हेन यानी मुर्गी। कॉक यानी मुर्गा। आउल यानी उल्लू। स्पैरो यानी गौरैया चिड़िया। स्वान यानी हंस। क्रेन यानी सारस। डक यानी बत्तख। पीकॉक यानी मोर। क्रो यानी कौवा। पैरेट यानी तोता। बैट्स यानी चमगादड़।